नमस्कार साथियों। रेलवे ग्रुप डी के लिए फिजिकल की प्रिपरेशन किस प्रकार से करें, पहले तो आप समझ लीजिए क्या फिजिकल आने वाला है। 1 किलोमीटर मेल कैंडिडेट के लिए टाइम है 4 मिनट 15 सेकंड का आपके पास। दूसरा जो इवेंट है, आपको वेट कैरी करके ले जाना है 35 किलो, जो कि आपको 100 मीटर की डिस्टेंस पार करना है। इसमें आपको रनिंग नहीं करना है, पैदल जाना है, 2 मिनट का इसमें टाइम मिलेगा। सेम इसी कैटेगरी में फीमेल कैंडिडेट के लिए आपको यहां पर 1000 मीटर ही रनिंग करना है। यहां पर आपको 5 मिनट 40 सेकंड टाइम मिलने वाला है। सेम वेट की कैटेगरी में आए तो वेट कैरी करना है आपको 20 किलो, जो कि आपको 100 मीटर जाना है, 2 मिनट आपको टाइम मिलेगा। बस यही इंफॉर्मेशन देना था। अगर आपको ज्वाइन करना है फोर्स एकेडमी तो नंबर है 9691007672।